हेलो दोस्तों, वेलकम टू द न्यू व्लॉग। एंड हम कल आए थे और फिर इतना थक गए, रात को पता है 9:30-10 बजे ही सो गए थे। एंड अभी सुबह उठ के मैं आई थी फिर से अपना एक पार्सल रिटर्न करने। मेरा भाई बोलता है तुम पार्सल ही रिटर्न करती रहती हो, तो वही करने आई थी। और अभी मैं जा रही हूँ अपने कुछ मेल्स चेक करने, क्योंकि इतने दिन हो गए ना चेक नहीं किया। इतने सारे मेल आए हैं। इट इज़ 6:50 इन द इवनिंग और आज हम अभी एक कार में फ्यूल भरा रहे हैं, गैस भरा रहे हैं। और हमारे घर में सारी ग्रोसरी ख़त्म हो गई थी, तो फिर अभी हम जा रहे हैं इंडियन स्टोर एंड वहाँ से कुछ सामान खरीदेंगे एंड फिर घर आएंगे। एंड आज से हमारी डाइट भी स्टार्ट हो गई है। $5 का 1 गैलन गैस हो गई है, $5 का 1 गैलन। यहाँ पे ये ऐसे प्राइसेस लिखे रहते हैं, रेगुलर के $4.59, ऐसे डीजल के $4.59, और जो हम भरा रहे हैं उसके ऑलमोस्ट $5 हो गए। तो ये फिटबिट खरीदी थी हमने दीदी के लिए, बट उनके पास ऑलरेडी थी, तो अभी मैं रिटर्न करने आई हूँ। तो आज ब्रेकफास्ट में बना है ब्राउन पोहा एंड मैं स्मूदी में डाल रही हूँ एप्पल, बनाना, स्ट्रॉबेरी एंड मिल्क। Poha and smoothie for breakfast. So today I'm making spring onion की सब्जी with आलू एंड ये है लहसुन एंड ये टमाटो प्यूरी डालूंगी इसमें। एंड आई एम यूजिंग एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल। सबसे पहले ऑलिव ऑयल, राई, little bit of garlic. Now we'll add some potatoes. I'll add some spring onions. So just now I added some tomato puree to this. अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर। अब मैं इसमें बाकी की रेस्ट ऑफ द ग्रीन अनियंस डालूंगी एंड में थोड़ा सा सॉल्ट। एंड माई सब्जी इज़ रेडी। दिस इज़ माई फर्स्ट टाइम, तो मैं बताऊंगी कैसा लगता है। माई लंच इज़ रेडी। तो सब्जी बहुत टेस्टी बनी है गाइस। तो मुझे ना ऑयलिंग करनी थी, तो मैं सोच रही हूँ कि ये पैराशूट लगाती हूँ। पर ये जो पैराशूट है ना पूरा वो हो गया, जम गया है। यहाँ ठंड रहती है ना, इसलिए। तो अभी इसको गर्म करते हैं। इंडिया में रहते थे तो ऑयलिंग होती रहती थी, मम्मी पीछे पड़ी रहती, तेल लगाओ बालों में, तेल लगाओ। पर यहाँ पे आके तो चलो चंपू बने, चंपू। डन विथ माय चंपी। अब मैं हेयर बैंड लगा लेती हूँ, सॉरी रबर बैंड लगा लेती हूँ। जीनी, आई हैव बिकम जीनी। चलो कॉफ़ी बनाएं, उसके पहले ये धोना पड़ेगा क्योंकि गंदा रखा हुआ है ना। सी, इसको धोना पड़ता है, ये भी पूरा धोना पड़ेगा। तो मैंने बताया था ना मैं पुदीना डालती हूँ कॉफ़ी में, तो ये मैंने फ्रेश पुदीना ले रही हूँ इसमें से।
क्योंकि ये पुदीने का प्लांट ना मैंने ही लगाया है, तो मैंने दिखाया था ना अपने पुराने व्लॉग्स में। तो ऐसे पुदीना लेके एंड इसमें डाल दो एंड इसमें फिर कॉफ़ी ड्रिप होती है, तो पूरा मिंट का टेस्ट आता है। तो ये ना कभी ट्राई करना, बहुत ही अच्छी लगती है ब्लैक कॉफ़ी विथ पुदीना। तो ये हो गया है एंड जस्ट सी, मिंटी कॉफ़ी इज़ रेडी। पहले मैं छोटी थी ना तो मुझे स्ट्रॉबेरी इतनी पसंद नहीं थी, पर यहाँ पे आने के बाद अच्छी लगने लग गया। मैं भी डिफरेंट है थोड़ी, स्ट्रॉबेरी डिफरेंट है यहाँ की। तो मैं लाइक ऑलमोस्ट रोज़ स्मूदी में पीती हूँ स्ट्रॉबेरी। तो ऐसा लग रहा है मेरे क्लोजेट में धमाका हुआ है, मुझे ये सारे कपड़े जमाने हैं, तब मैं जमाती हूँ। Done with my closet. Yay! Thanks for watching, guys. See you in the next vlog. Bye.